एक बार जंगल में एक बड़ा सा हाथी रहता था। एक दिन उसने सोचा कि बच्चों को खुश करना चाहिए। वो अपने लंबे सूंड से पानी और पत्ते इकट्ठे करके चाय बनाने लगा। खुशबू फैलते ही सारे बच्चे इकट्ठे हो गए। हाथी ने प्यार से कपों में चाय भर के सबको पिलाई। बच्चे हंसते खिलखिलाते चाय पीते रहे और हाथी की दया और मस्ती हमेशा के लिए उनकी यादों में बस गई।